तो गाइस मैं अपने ब्लॉग को 12 बजे स्टार्ट कर रही हूँ। देखो हम दोनों को नींद नहीं आ रही है, क्या करे। 12 बज गए, रात के 12 बज चुके हैं, हम दोनों को नींद नहीं आ रही। मैं खा रही हूँ यहाँ में बम्बू शूट सब्जी। तो गाइस रात के 12 बजे में मैं खा रही हूँ मैगी। क्या करूँ ना, बहुत बोरिंग लग रही है मुझे नहीं, मेरे दोस्त को भी, अकेले मुझे नहीं। देखो मैंने मैगी फ्राई करी थी, अभी तो ठंडा भी हो चुका है। इसको मैं खा रही हूँ चॉपस्टिक से, बिल्कुल। आई डोंट नो। तो गाइस हम लोग को नींद नहीं आ रहा है, इसलिए हम सोच रहे थे कि कपड़ा मिलाएगा, तो इधर में मिला के रख रहे हैं। ये मैं भी इसका कंपनी दे रही हूँ, मुझे भी नींद नहीं आ रही है। आज हम दोनों 5 बजे तक सोया, इसीलिए। गाइस हम दोनों अभी जा रहे हैं दुकान पर। चावल ख़त्म हो गया हम लोग का, वो लेने जा रहे हैं। पास में है दुकान, इतना दूर नहीं है, सामने। तो अभी हम लोग दुकान पहुंच गया है। अभी हम लोग आलू ले रहे हैं और चावल ले रहे हैं, और कुछ नहीं लिया। चावल और अंडा लेके बस हम लोग अभी वापस जा रहे हैं घर में। और आने के बाद हम लोग खाना बना खा के फिर शाम को 3 बजे मैं कंप्यूटर क्लास जा रही थी। मेरे पीछे एक बंदर, मुझे पता ही नहीं चला कब आया वो। मैं बंदर से बहुत डरती हूँ, तो मैं जा रही थी और इधर जाते जाते इन लोग को मिला। उसके बाद तो गाइस अभी हम लोग फिर से दुकान जा रहा है मैगी लाने के लिए। ये जा रहे हैं हम लोग दुकान के सामने पहुँच गया, इतना दूर नहीं है, सामने। यहाँ में भी रेंट है, यहाँ में भी है। जा रहे हैं, ये रहा दुकान, जो कि आप लोग को मैं सुबह में भी दिखाई थी। देखिए गाइस अभी हम लोग खाने वाला है स्पाइसी नूडल्स। पॉकेट जलेगा, पेट जलेगा, मुंह जलेगा, 3 जगह जलेगा आज। वाओ इतना डिलीशियस लग रहा है ना, देखो यम्मी। मिक्स ठीक से मिक्स। मुंह पे पानी आ रहा है क्या? मेरा तो ऑलरेडी पानी आ रहा है। मेरा तो पेट मांग रहे हो। पेट तो बुलबुल। तो गाइस अभी हम लोग खाते हैं, आप लोग को नहीं दिखाएंगे खाते हुए क्योंकि मेरे पास कैमरामैन नहीं है। मैं करूँगी। बहुत टेस्टी है। जाल है, मिर्ची बहुत है, लेकिन बहुत यम्मी है। गाइस मैं हार गया। गाइस ये जीत गया नूडल्स रामेन खा के। यहाँ पे नूडल्स भी खा के हो गया। मेरा ब्लॉग यहीं पर